सो गाइज आप लोग जो है थंबनेल को देखकर तो आपको पता चल ही गया होगा कि आज मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाने वाला हूं। सो गाइज यस, ये रहा मेरा गूगल एडसेंस पिन और मैं आपको बता दूं कि मेरा गूगल एडसेंस पिन गाइज आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप आज मैं इसी का जो है अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और आपको दिखाने वाला हूं कि इसमें क्या कुछ रहता है और इसका पूरा प्रोसेस क्या होता है, गूगल एडसेंस पिन आखिर कैसे आता है, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गाइज। तो यार इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। आज मैं इसका अनबॉक्सिंग करके भी आपको दिखाऊंगा कि इसमें आखिर रहता क्या है, मैं सारा कुछ बताऊंगा गाइज। तो यार गूगल एडसेंस पिन आपको मंगाने के लिए सबसे पहले आपके जो चैनल पे जो है ना 4000 घंटे का वॉच टाइम और आपको 1000 सब्सक्राइबर जो क्राइटेरिया है जो यूट्यूब का, उसको पूरा करना होगा। ठीक है, जब ये आपका पूरा हो जाता है उसके बाद आपके एडसेंस में $10 होना चाहिए। ठीक है, $10 जब हो जाएगा आपके एडसेंस में, उसके बाद जो है पहले तो आपका चैनल मोनेटाइज होगा, ये तो आप जानते ही हैं। उसके बाद आपका $10 जो है एडसेंस में हो जाएगा। उसके बाद जो है आपका जो ये गूगल एडसेंस पिन है वो आपके एड्रेस पे आएगा और इसको मंगाते कैसे हैं ये भी आप लोग जो है जान लीजिए। अब इसको मंगाने के लिए इसका जो प्रोसेस है ये आप जानिए। जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा आपके YouTube में जो है, आपके गूगल एडसेंस में आपका जो है $10 जो हो जाएगा, उसके बाद YouTube का जो गूगल एडसेंस जो है वो जो है आपका एड्रेस वेरीफाई करने के लिए ये पिन भेजता है। ठीक है, तो वो पिन जो है आपके एड्रेस पे आपके घर पे पहुंचता है, ये जो है स्पीड पोस्ट द्वारा। ठीक है, इसमें आपको कुछ समय लगते हैं, 2 से 4 वीक्स लग जाएंगे। ठीक है, तो आपको क्या करना होता है, गूगल एडसेंस में एड्रेस डालना होता है और उसके बाद एड्रेस फिल करके उसको जो है ओके कर दिया जाता है और आपका जो है उसी एड्रेस पे ये पिन जो है स्पीड पोस्ट द्वारा पहुंच जाता है। अब आपको जो है एक बात इसको मंगाने में जो है एक बात की सावधानी बरतनी चाहिए। ठीक है, तो क्या ये आखिर मैं ये की कौन सी सावधानी की बात कर रहा हूं, आपको ये चीज भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो गाइज इसमें ये देखना है आपको कि आपको एड्रेस तो फिलअप करना है। ठीक है, एड्रेस जो है फिलअप करना है वहां पे जब, तो आपको अपना जो है मोबाइल नंबर भी वहां पे डाल देना है एड्रेस सेक्शन में ही। ठीक है, क्योंकि आपको इसमें जो है जब आएगा तो मोबाइल नंबर नहीं लिखा रहेगा, तो इसलिए अगर आप एड्रेस में ही मोबाइल नंबर डाल देंगे तो एड्रेस यहाँ पे लिख के आता है, तो मोबाइल नंबर भी यहाँ लिखेगा। ठीक है, तो हो सकता है कि जो पोस्टमैन होगा उसको प्रॉब्लम होगा आपके घर तक पहुंचने में, तो आपको डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकता है आपके मोबाइल नंबर पर। ठीक है, तो इसलिए आप लोग जो है मोबाइल नंबर जरूर डाल दें। ठीक है, तो यार इसका चलिए अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। और गाइज अनबॉक्सिंग तो करेंगे ही, साथ में मैं आपको बता दूं कि ये जो मेरा पिन है वो 1 महीने पहले आया था, लेकिन मैं काफी बिजी था इस समय, तो इस वजह से गाइज मैं वीडियोस नहीं बना पा रहा था। तो आज मैं फ्री हूं, अब से मेरा जो है रेगुलर वीडियो आएगा। तो मैं आपको सोचा हूं कि इसका जो है सबसे पहले गूगल एडसेंस पिन का लोग वीडियो बनाते हैं तो मैं भी बना दूं। ठीक है, तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग, मैंने एक्चुअली इसको अनबॉक्स कर लिया है पहले से ही एक तरफ से। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने अनबॉक्स करके रखा हुआ है। अब इसको अनबॉक्सिंग करने के लिए यहाँ पे देखिए, यहाँ का एज जो है ऐसे रहता है। ठीक है, ऐसे देखिए यहाँ मुड़ जा रहा है। उसके बाद यहाँ से ऐसे अनबॉक्स कर लेते हैं। ठीक है, मैंने एक तरफ का पहले से निकाल लिया है, तो यहां से आप अनबॉक्स कर लेंगे ऐसे, और इधर का भी आप लोग जो है इसको निकाल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये मेरा, इसको लाइए, इसको भी एज जो है निकाल लेते हैं। अब ये देखिए, ये रहा गूगल एडसेंस पिन। ठीक है, ये है गूगल एडसेंस पिन टोटल। ये देखिए ऐसे रहता है कुछ, यहाँ पे कुछ नहीं लिखा है, इसको आप लोग मत देखिए। ठीक है, यहाँ पे एड्रेस लिखा होता है, आपका नाम लिखा रहता है, मोबाइल नंबर अगर आप डाले रहेंगे तो लिखा रहेगा ऊपर। ठीक है, और इसमें जो है आपका पिन लिखा रहेगा, यहाँ पर आपका पिन लिखा रहेगा। यहाँ देखिए 6 डिजिट का पिन होता है, यहाँ पे मैं पूरा 6 डिजिट आपको नहीं दिखा रहा हूँ। ठीक है, हो सकता है इसमें जो है यूट्यूब का कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो इस वजह से मैं आपको पूरा पिन नहीं दिखा सकता, सॉरी गाइस, इसलिए क्योंकि इसमें 6 डिजिट का पिन रहता है। ठीक है, और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे कुछ जो है इसके गाइडलाइंस दिए रहते हैं कि कैसे आपको इस पिन को वेरीफाई करना है, लेकिन आपको ये जो है एकदम सिंपल प्रोसेस है गाइस, आपको कुछ करना नहीं रहता है। आपको सिर्फ क्या करना रहता है, वहां पर आप जब एडसेंस सेक्शन में जाएंगे तो ऊपर ही डिस्प्ले में जो है दिखाता है कि आप यहां से पिन इंटर कर सकते हैं। बस उस पर आपको ओके प्रोसीड पर क्लिक करके वहां पे पिन आपको डालकर ओके बस करना रहता है। ठीक है, इतना कुछ करेंगे तो आराम से आपका जो है हो जाएगा।
पिन वेरीफाई। ठीक है, यहाँ पे मैं आपको पढ़ के दिखा भी देता हूँ कि यहाँ पे लिखा क्या हुआ है। ठीक है, यहाँ पे देखिए स्टेप 1 में लिखा हुआ है कि साइन इन टू योर एडसेंस एट www.google.com एडसेंस। ठीक है, ये एडसेंस का इसका जो है वेबसाइट है। और यहाँ पे स्टेप 2 में लिखा हुआ है क्लिक द गियर आइकन एंड सेलेक्ट पेमेंट ऑप्शन। ठीक है, सेटिंग पर आपको क्लिक करके उसके बाद पेमेंट ऑप्शन में जाना है। उसके बाद स्टेप 3 जो है अकाउंट इंफॉर्मेशन जो है वहां पे जाकर आपको वेरीफाई एड्रेस पर क्लिक करना है। उसके बाद स्टेप 4 में आपको इंटर योर पिन इट टू अपीयर ऑन द राइट एंड क्लिक सबमिट पिन। ठीक है, वहां सबमिट पिन पर क्लिक करेंगे, आपका पिन सबमिट हो जाएगा। बस इतना सा प्रोसेस है गाइज, और कुछ भी नहीं है। ठीक है, तो मुझे लगता है आप लोग जो है ये पूरी जानकारी इसको आप पा गए होंगे कि गूगल एडसेंस कैसे मंगाते हैं, कैसे क्या होता है। अगर आपको कोई डाउट होगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है, और गाइज मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूं कि ये जो है सब लोग कहते हैं $10 हो जाएगा जब तभी वेरीफाई होगा। मैं इस पर भी एक वीडियो बनाने वाला हूं, क्योंकि गाइज मेरा जो है $10 नहीं $5 जब हुआ था एडसेंस में तभी मेरा जो है वेरीफाई हो गया था। ठीक है, तो इस पर मैं आपको पूरा डिटेल में वीडियो बनाऊंगा एक और आपको पूरा का पूरा फुल इंफॉर्मेशन A to Z दूंगा। ठीक है, तो यार टेंशन मत लीजिए आप लोग। सो गाइज मुझे लगता है आप लोगों को पूरी बात समझ में आ गई है। और गाइज अगर मेरा जो है ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल लगा हो, तो यार एक लाइक कर दीजिए। और हाँ, मेरे चैनल न्यू टेक ज्ञान से जुड़े रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो गाइज चलिए सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और मिलते हैं अगले वीडियो में यार। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।